एटीट्यूड इतना है कि अपने पसंद की चीज को भी दिल से उतार देती हूँ। अच्छा, तुम किस घमंड में हो मेरी जान? ओहो, जनाब के तेवर तो देखो। अगर कुकर टाइम से नहीं उतारा, दाल जल गया और हमें शाम को भरपेट खाना नहीं मिला, कसम से कह रहे हैं फरवरी बना देंगे। इसीलिए मोबाइल दिया है तुम्हें। अब वीडियो बनाकर एटीट्यूड दिखाया करो। अगर दाल थोड़ा बहुत भी जलाना और टाइम से नहीं उतरा कुकर, तो कसम से कह रहे हैं फरवरी बना देंगे।